आज हम बात करते हैं शोसारी क्वार्क। ये बहुत फायदेमंद होता है। इसमें बहुत सारी औषधीय गुण होते हैं। तो बहुत टाइम से सर्दी खांसी है या बलगम जमा हुआ है छाती पे या कफ की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, सूखी खांसी है, कफ वाली खांसी है, उनके लिए बहुत फायदेमंद होता है। हमने 1 कप पानी लिया है, ये डालेंगे, हल्का सा मिक्स कर लेंगे। और अगर आपके पास ताजी तुलसी है तो तुलसी के पत्ते भी आप इसमें डालेंगे तो इसमें 2 कप हो जाए तब तक हम इसे बॉईल करते रहेंगे। गैस को हम धीमी ही रखेंगे। ये देखिए आधा हो गया है, यहाँ तक पानी हमने लिया था, यहाँ तक ये पानी देखिए 2 कप ये बन के तैयार हो गया है।